गाइस पार्ट 2 के अंदर हमने स्वराज ट्रैक्टर की फुल मॉडिफिकेशन की थी एंड उसके बाद हम लोग स्वराज ट्रैक्टर लेके सीधा यहाँ पर निशु भाई के घर गए थे। गाइस निशु भाई की शादी थी तो स्वराज ट्रैक्टर को मॉडिफिकेशन कराना भी जरूरी था, तो हम गाइस पार्ट 2 के अंदर हमने स्वराज ट्रैक्टर की फुल मॉडिफिकेशन की थी एंड उसके बाद हम लोग स्वराज ट्रैक्टर लेके सीधा यहाँ पर निशु भाई के घर गए थे। गाइस निशु भाई की शादी थी तो स्वराज ट्रैक्टर को मॉडिफिकेशन कराना भी जरूरी था, तो हम गाइस प्लेट पर तो गाइस जैसे मैं अपने बुलेट पर यहाँ पर डीजे वाले को बुलाने के लिए जा रहा था कि एक रास्ते में एक कार वाला बुरी तरीके से यहाँ पर कीचड़ में फंस चुका था और हेल्प से ला रहा था। तो गाइस मैं इसकी हेल्प करने के लिए एक स्कॉर्पियो को लेके आता हूँ जो कि हमने मॉडिफिकेशन के लिए गैरेज में दी थी। तो मैं यहाँ पर गैरेज की ओर यहाँ पर रवाना होता हूँ। मैं अपने स्कॉर्पियो के अंदर बैठकर सीधा यहाँ पर कार वाले के पास जाता हूँ क्योंकि कार यहाँ पर बचाना भी जरूरी है। तो गाइस मैं अपनी यहाँ पर स्कॉर्पियो को लेकर सीधा जाता हूँ। यहाँ से होता है पार्ट 3 स्टार्ट। तो गाइस मैं अपनी स्कॉर्पियो को लेके यहाँ पर सीधा यहाँ पर मारुति वाले के पास जाता हूँ क्योंकि उसकी कार है जो यहाँ पर कीचड़ में पूरी तरीके से फंस गई है। तो गाइस मैं अपनी स्कॉर्पियो को लेके यहाँ पर जा रहा हूँ। फाइनली गाइस हम लोग यहाँ पर कार वाले के पास पहुँच चुके हैं। हम लोग स्कॉर्पियो से यहाँ पर टॉर्चन करने वाले हैं। तो मैं अपनी स्कॉर्पियो को बैक करता हूँ और धीरे धीरे हम लोग यहाँ पर टॉर्चन करने वाले हैं और कार को निकालने वाले हैं। तो गाइस आप लोग देख सकते हो हमने अपनी स्कॉर्पियो से यहाँ पर टॉर्चन कर दिया है और हम लोग यहाँ पर धीरे धीरे करके इस कार को यहाँ पर निकाल रहे हैं। तो आप लोग देख सकते हैं। तो फाइनली गाइस हमारी जो कार होती है वो यहाँ पर निकल चुकी है। तो गाइस मैं यहाँ पर कार को यहाँ पर जोड़ देता हूँ। अपनी यहाँ पर स्कॉर्पियो लेके सीधा यहाँ पर डीजे वाले के पास जाने वाला हूँ। निशु भाई की शादी है तो डीजे वाले को बुलाना तो जरूरी है। तो गाइस हम लोग यहाँ पर जल्दी से काम में जाते हैं क्योंकि गाइस यहाँ पर जो डीजे वाला होता है वो काम में रहता है। गाइस आगे यहाँ पर काफी खतरनाक यहाँ पर रास्ता आ चुका है। तो हम लोग यहाँ पर स्कॉर्पियो को धीरे धीरे चला रहे हैं क्योंकि यहाँ पर पहाड़ी इलाका है। तो गाइस हमें यहाँ पर धीरे धीरे जाना होगा। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं। गाइस हम लोग डीजे वाले के पास जा रहे हैं। तब तक आप लोगों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो फटाफट से लाइक कर ले और चैनल पे नए हो तो फटाफट चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। यहाँ से डीजे वाले का घर यहाँ पर बहुत ज़्यादा यहाँ पर दूर है। तो हमें यहाँ पर शॉर्ट कर लेते हैं अपनी स्कॉर्पियो से और हम लोग यहाँ पर लेफ्ट में ले लेते हैं अपनी स्कॉर्पियो को और सीधा हम लोग यहाँ पर शॉर्टकट रास्ते से यहाँ पर जाने वाले हैं। आगे की ओर एक ब्रिज है जो यहाँ पर काफी खतरनाक है। तो गाइस मैं अपनी स्कॉर्पियो को यहाँ पर धीरे धीरे इस ब्रिज से यहाँ पर पार करता हूँ। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं ब्रिज काफी यहाँ पर पतला है। इसमें इस ब्रिज को यहाँ पर धीरे धीरे पार करता हूँ एंड उसके बाद हम लोग यहाँ पर गाँव में यहाँ पर पहुँच जाएंगे। तो फिर हम लोग यहाँ पर डीजे वाले को यहाँ पर बुक करने वाले हैं। तो गाइस आप लोग देख सकते हो। फाइनली गाइस हम लोग गांव में पहुंच चुके हैं। हम लोग यहाँ पर जल्दी से डीजे वाले के घर जाते हैं। तो गाइस डीजे वाले का घर आ चुका है और हम लोग यहाँ पर सबसे पहले डीजे को देखेंगे कि कौन कौन से यहाँ पर डीजे पड़े हैं इसके अंदर। तो मैं अपनी स्कॉर्पियो को यहाँ पर रोक लेता हूँ। डीजे वाले के पास यहाँ पर डोर यहाँ पर डीजे पिकअप पड़ी है। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं ये पहली वाली डीजे और ये दूसरी वाली। तो हम लोग इसको यहाँ पर दोनों को यहाँ पर बुक कर लेते हैं। डीजे यहाँ पर बुक कर लेते हैं निशु भाई की शादी में के लिए और हम लोग इसको बोलते हैं कि आप लोग जल्दी से यहाँ पर निशु भाई की शादी में आ जाओ। तो यहाँ से मैं रवाना हो जाता हूँ अपनी स्कॉर्पियो को लेकर यहाँ पर सीधा निशु भाई के घर। आगे का वीडियो पार्ट 4 में मिलेगा। थैंक यू।